الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون عليم فقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل طيبا وعمل في سنته وأمن الناس بوائقه دخل الجنة أو كما قال عليه الصلاة والتسليم محترم بزرگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اور احسان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو جمعہ کی ادائیگی کے لیے جمعہ فرمایا یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس بھی انسان کو دنیا میں بھیجا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے آزاد نہیں رکھا بلکہ ماں کے پیٹ سے لے کے اس کی موت تک اور موت کے بعد تک کہ اس کو ساری چیزیں بتلا دی کون سی چیز کو کس طرح کرنا ہے اور ہر چیز بندہ جو ہے یہ چاہے نہ چاہے اللہ کے حکم کے مطابق یعنی اللہ کی منشا کے مطابق کرتا ہے لیکن دنیا کے کچھ ایام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جو ہے کچھ اختیاری چیزیں بھی دے رکھی ہے تو ان اختیاری چیزوں کو بندہ استعمال کر کے اپنے رب کی جو یہ نافرمانی کرتا ہے ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جب سے پیدائش اس کی شروع ہو گئی وہاں سے لے کر ہر چیز جو ہے یہ بندہ جو ہے اپنے رب کی مرضی کے مطابق کرتا ہے اور یہ جو اختیاری وقت ہے کہ جب انسان کی پیدائش ہو گئی وہاں سے لے کے موت تک کا اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے ساتھ دونوں چیزیں رکھی ہے ایک تو اس کا نفس اور خواہشات یہ بھی ہے اور اللہ کے ماننے کا جذبہ یہ بھی ہے فرشتوں کے پاس کہاں کہ نفس نہیں ہے عبادت ہی کا جذبہ اس لیے کوئی رکوع میں کوئی سجدے میں جہاں ہے عبادت میں لگا ہوا ہے اور نفس و شیطان ہے تو کہا کہ اس کے پاس اللہ کی نافرمانی ہی کا جذبہ ہے اس کے پاس عبادت اور ماننے کا جذبہ نہیں ہے لیکن انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں جذبوں کا ملا جلا ایک سنگم بنایا ہے کہ دونوں چیزیں ہیں انسان جس چیز پر محنت کرے گا جس چیز کو اچھا اپنائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز اس کے لیے آسان کرتے ہیں اور انسان جس چیز سے دور ہوتا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز اس کے لیے مشکل کرتے جاتے ہیں میں نے قرآن کریم کی جو آیت تلاوت کی اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ میں اپنے نبیوں کو ایک خطاب کرتے ہیں کہ یا ایہا الرسل اے ہمارے رسولوں یعنی گویا کہ پہلے سارے رسولوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب قرآن مجید میں مخاطب کر کے یہ بتلا دیا اور اللہ کے نبی پر اس آیت کو اتار کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتلا دیا کہ پہلے جتنے نبی آئے تھے ان دو حکموں کے وہ بھی مکلف تھے گویا کہ اس کتاب میں رسول کہہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلایا کہ نبی صرف آپ ہی نہیں بلکہ پہلے بھی جتنے انبیاء کو میں نے بھیجا ہو یہ دو حکم جو ہے یہ ان کو بھی میں نے دیا تھا اور وہی دو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کو بھی دیے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس آیت کو اتار کر فرمایا کہ یا ایہا الرسل اے ہمارے رسولوں کلوا من الطیبات کہ حلال اور پاکیزہ چیز میں سے کھاؤ وعملوا صالحا اور عمل صالح کرو انی بما تعملون بصیر یعنی تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا جو یہ دیکھنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ انسان جو کچھ کر رہا ہے کہ انسان حلال و پاکیزہ چیز کو کھا رہا استعمال کر رہا ہے یا ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر کے حرام چیز کو کھا رہا ہے کہا کہ اللہ انی بما تعملون بصیر اللہ تبارک و تعالیٰ جو ان چیزوں کو دیکھنے والا ہے تم یہ چاہو گے کہ اللہ تبارک و یعنی مجھے دنیا کا کوئی شخص نہیں دیکھتا یہاں جو صفت دیکھنے والی لائے کہ انسان جو ہے غلط کام کرتے وقت عام مثلا اس کے اندر یہ چیز ہوتی ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھتا جب اللہ کی نافرمانی کرتا ہے کوئی بھی غلط کام کرتا ہے تو یہ اطراف میں تو نظر مار لیتا ہے کہ بھائی کوئی انسان مجھے دیکھتا ہے یا ان لوگوں میں سے کوئی مجھے جاننے والا ہے یا نہیں ہے تو کہتے ہیں کہ وہ اطراف میں نظر مار کے دیکھ لیتا ہے کہ یہاں کوئی مجھے دیکھنے والا نہیں ہے تو پھر وہ اللہ کی نافرمانی جو بھی غلط کام اسے کرنا ہے اس کو کر گزرتا ہے لیکن اسی وقت اس کے ذہن میں اگر یہ آ جائے کہ دنیا کا انسان تو نہیں دیکھ رہا ہے لیکن جو انسانوں کو بنانے والا خالق ہے وہ تو مجھے دیکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی صفت یہاں پر لائے انی بما تعملون بصیر کہا کہ تم جو کام کرتے ہو جو چیز کھا رہے ہو پی رہے ہو جو کچھ کر رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا دیکھنے والا ہے کہ اس چیز میں حلت کیا ہے حرمت کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس آیت کو اتار کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتلا دیا کہ پہلے انبیاء کو بھی یہ حکم دیا تھا اب ایک چیز سوچنے کی ہے کہ نبی کی ذات جو یہ معصوم ہوتی ہے نبیوں کی جتنے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجے تو نبیوں کی ذات جو یہ معصوم ہوتی ہے یہ اللہ کے نافرمانی ان سے نہیں ہوتی
और उम्मती की ज़ात जो ये मासूम नहीं होती, बल्कि उम्मती की ज़ात जो है इससे नाफरमानी हो सकती है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने मासूम मखलूक को यानी नबियों को यहाँ मुखातब किया, अल्लाह तबारक व तआला यहाँ ये भी कह सकते थे कि या अय्युहल्लज़ीन आमनु कुलू मिनत तय्यिबात, ए ईमान वालों हलाल खाओ। अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर इस तरह कह सकते थे, बहुत सारी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने या अय्युहल्लज़ीन आमनु या अय्युहन्नास इस तरह मुखातब किया, लेकिन यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने या अय्युर्रुसुल कहकर उम्मत को मुतनब्बे कर बेदार किया और कहा कि जब मैं नबियों को इसका हुक्म दे रहा हूँ, नबी तो मासूम होते हैं, तो तुम उनकी उम्मती हो, तो तुम्हें इस हुक्म पर बदरजावला चलना चाहिए, तुम्हें इस हुक्म पर तुम्हें इसका ख्याल नहीं, ये बदरजावला करना चाहिए कि कुलू मिनत तय्यिबात, कहा कि हलाल चीज को खाओ, वामलु सालिहा और अमल सालेह करो। तो नबियों को हुक्म दिया और दो चीज़ों का एक साथ हुक्म देकर, उलमा ने लिखा है कि इन दोनों चीज़ों का हुक्म अल्लाह तबारक व ताला ने एक साथ देकर यह भी बतला दिया कि एक ज़ाब्ता है कि जो चीज़ अंदर जाती है इंसान के बदन में हो, तो कहा कि वही चीज़ बाहर निकल, उसका असर इंसान की बॉडी पे होता है। इंसान किसी भी चीज़ को खा लेता है तो फिर कहता है कि मैंने फलां चीज़ खाई उसकी वजह से यह असर हुआ, मैंने फलां चीज़ पी उसकी वजह से यह असर हुआ। जैसे कोई बीमार होता है तो उसके बहुत सारी चीज़ों का उसको परहेज है, अब उसी में से कोई चीज़ उसने खा ली उसके बाद बीमार हो गया, अब करने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, लेकिन फिर भी वो कहता है कि मैंने फलाना चीज़ कल खाई थी तो उसकी वजह से कह हो गई, मैंने फलाना चीज़ खाई थी उसकी वजह से मुझे सर में दर्द हुआ, मुझे ये हुआ, मुझे वो हुआ, शुगर का मरीज है तो कहता है कि मेरी डायबिटीज़ बढ़ गई, मैंने फलाना चीज़ खाई थी मैंने। तो जब ये चीज़ें खाने का असर अंदर हो सकता है, ऐसी चीज़ें हैं तो हराम तो नहीं है, लेकिन है कि उसकी खुद की बीमारी यानी उसकी बीमारी की वजह से उन चीज़ों का असर उसकी बॉडी पर जो ये गलत हो रहा है, तो इंसान की रूहानियत पर अगर गलत चीज़ें जाकर पड़ेगी, इंसान का जो दिल अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मारिफत का मरकज बनाया है, अगर गलत चीज़ें इसके अंदर जाएगी तो क्या उसका असर इसके दिल पर नहीं पड़ेगा, उसका असर इसकी रूहानियत पर नहीं पड़ेगा। कहा कि जब इसका खाना पीना हलाल नहीं होगा तो इसका असर इसके दिल पे पड़ेगा, जब कहा कि अंदर जो चीज़ जा रही है इसका असर इसकी बॉडी पे पड़ रहा है, खा रहा है तो अच्छा सेहतमंद है तंदुरुस्त है काम करने उसका जी चाह रहा है, लेकिन वही खा पी नहीं रहा है, दो तीन दिन से खाने पीने को जी नहीं चाह रहा है, तो फिर तीसरा दिन आएगा कि काम पे भी जाने इसका जी नहीं चाहे, कहेगा मैं बहुत कमज़ोर हो गया हूँ, कहेगा मैं बदन में ताकत है मैं उठ के चलूँ फिरूँ। तो कहते कि इसी तरह अगर बंदा हलाल और तैयब चीज़ को खाएगा तो अंदर का जो दाइया होगा, अंदर से जो आवाज़ आएगी, तो कहा कि उसको अमल सालेह पे खड़ा करेगी, अल्लाह की फरमाबरदारी पे ये खड़ा करेगी, और कहा कि जब इसके रिस्क में हलाल नहीं होगा तो अंदर से जो दाइया आएगा और अंदर से जो आवाज़ आएगी तो अल्लाह की नाफरमानी क्या आएगी, और ये अल्लाह के हुक्मों पर खड़ा करने के बजाय और ये कहने के बजाय कि तू अल्लाह की मान कर चल, बल्कि अल्लाह की मानने में तो सुस्ती पैदा करेगा कि अल्लाह के मानने में सुस्ती आएगी और अल्लाह की नाफरमानी में उसे लज्जत आएगी, और बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे वाकयात हम आप खुद अपना मुशाहदा करें, इंसान खुद अपना मुशाहदा करे, कहा कि जो चीज़ें फितरी है जिनको खा पी रहा है तो उसके असरात जब हो रहे हैं, तो जो चीज़ें रूहानी हैं और इनका असर अंदर जाकर क्या होता होगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको जो इसको सही मानों में समझने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस पाक में फरमाया, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु इस हदीस के रावी है, तिर्मिज़ी की रिवायत है, फरमाया कि मैं अकल तय्यिबन, कि जिसका खाना हलाल हो तय्यिब। अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने तय्यिब यानी पाकिज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कहा कि जो चीज़ पाकिज़ा है वो हलाल होगी, जो चीज़ पाकिज़ा है यानी लोगों की पसंदीदा चीज़ें हैं अल्लाह तबारक व तआला ने उनको हलाल रखा है, और जो चीज़ें तय्यिब नहीं है पाकिज़ा नहीं है, कहा कि वो हलाल भी नहीं हो सकती, इंसानी तबीयतें भी उनको मरगूब यानी पसंद नहीं करती होगी, गिरते दूसरी तबीयतें पसंद करती हो, लेकिन कहा कि फितरत सलीमा जिसके पास अच्छी फितरत है, कहा कि फितरत सलीमा उन अच्छी चीज़ों को उन तय्यिब चीज़ों को पसंद नहीं कर, अरे जो तय्यिब नहीं है जो पाकिज़ा नहीं है उनको पसंद नहीं करते हो, मैं अकल तय्यिबन, कहा कि जिसका खाना हलाल हो। अब इस खाने में सिर्फ यही नहीं है कि ज़बीहा ही हलाल हो, बल्कि इंसान जो है अपनी पूरी ज़िंदगी पर नज़र करे, अपनी आमदनी पर भी नज़र करे, अपने कामकाज पर भी नज़र करे, कि ये तो नहीं कि भाई पैसा आ रहा है वो तो हराम तरीके से आ रहा है और फिर ज़बीहे को देख रहा है कि ज़बीहा हलाल है या नहीं, ज़बीहे को भी देखना है। तो कहा कि इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी पर, कहा कि मेरे माल के साथ मेरे आमदनी के साथ कोई गलत माल तो नहीं आ रहा है,
कहते कि जब गलत माल इसके अच्छे माल के साथ मिल जाएगा, जब गलत माल इसके अच्छे माल के साथ मिल जाएगा तो जाहिर है कि गलत माल जो है ये गलत तरीके पे जाने वाला है, तो इसका अच्छा माल भी उस गलत तरीके पर उसके साथ चला जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला इसके इससे हिफाजत फरमाए। तो कहा कि मैं अकल तय्यिबन, इसका खाना हलाल हो, वो अमिल फी सुन्नति ही, और उसका अमल जो ये सुन्नत के मुताबिक हो, वो अमिल फी सुन्नति ही, वो अमिन अन्नास बिवाइकिही, और कहा कि लोग इसकी शर से महफूज हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया वो अमिन अन्नास बिवाइकिही, और लोग उसकी शर से महफूज हो, दखल अल जन्ना, ऐसा शख्स जो ये जन्नत में दाखिल होगा। सिर्फ तीन चीजें हैं, मन अकला तय्यिबन, जिसका खाना हलाल हो, वो अमिल फी सुन्नतिही, और सुन्नत के मुताबिक उसका अमल हो, वो अमिन अन्नास बिवाइकिही, दखल अल जन्ना, तो ये जन्नत में दाखिल होगा। सहाबा इकराम का मजमा था, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है, कहते हैं कि मजमे में से एक शख्स उठा और उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फौरन कहा कि अल्लाह के रसूल ऐसे लोग तो बहुत है, ऐसे लोग तो बहुत है। इसलिए कि सहाबा इकराम का मजमा था, जाहिर है कि खाना हलाल था, अमल सुन्नत के मुताबिक था, और एक दूसरे को तकलीफ पहुंचाना ये भी उनका सेवा नहीं था, बल्कि एक दूसरे के हमदर्द थे। तो सहाबा में से एक शख्स उठे और कहा कि अल्लाह के रसूल ऐसे लोग तो बहुत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब तो बहुत है, लेकिन एक जमाना ऐसा आएगा कि ये तीन सिफात पाने वाले लोग जो ये बहुत कम होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जमाने में कहा था कि ऐसे लोग अब तो बहुत है, लेकिन एक जमाना आएगा कि ऐसे लोग जो ये बहुत कम होंगे जिनमें ये तीनों चीजें हो। हम आप खुद मुहासबा कर लें कि इन तीन चीजों में खुद मैं कहां हूं। दूसरों पर तो आदमी की नजर जाती है, दूसरे के बारे में तो आदमी सोचता है, लेकिन खुद ये आदमी सोचे कि इन तीनों चीजों में मैं कहाँ पे हूँ, कि मेरे खाने पीने में मेरा क्या ये है, मेरा अमल क्या है, वो अमिल फी सुन्नति ही, मेरा अमल क्या है, मेरा सुबह से लेके शाम तक का, शाम से लेके सुबह तक का मेरा खाना पीना, उठना बैठना सोना, मेरा लोगों के साथ मिलना जुलना, कहाँ कि वो अमिल फी सुन्नति ही, सुन्नत में कहाँ कि सारी चीजें आ गई, कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर हर चीज के करने का तरीका बताया, हर चीज के छोड़ने का तरीका बता दिया, किस चीज को करना है, किस चीज को नहीं करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी, कहा कि वो अमिल फी सुन्नति ही, उसका अमल सुन्नत के मुताबिक हो, वो अमिल अन्नास बिवाइकिही, और लोग उसकी शर से महफूज हो। अब इन तीनों चीजों में आदमी अगर गौर करे तो तीनों चीजों का एक दूसरे के साथ ताल्लुक है, तीनों चीजों का एक दूसरे के साथ ताल्लुक है। अगर पहली वाली चीज इसके अंदर नहीं होगी तो ये दूसरी वाली दो चीजें भी उसके अंदर होना मुश्किल है। पहली वाली चीज अगर उसके अंदर आ जाएगी तो दूसरी चीज आ सकती है, दूसरी चीज जब आ जाएगी तो तीसरी चीज जो ये लाजिमन इंशाल्लाह उसके अंदर आ जाएगी। अब इसको समझ लीजिए, मना करा तो ये बन, कहा कि इसका खाना हलाल हो। मैंने पहले बतला दिया था कि जब अंदर जो चीज जाती है उसके असरात इंसान की बॉडी पे होते हैं। अगर अच्छा अंदर जाएगा तो उसका असर अच्छा होगा, कि वो अंदर से दायरा पैदा होगा कि अल्लाह की मान के चलने का, अल्लाह के हुक्मों पे खड़ा होने का। अगर चीज अंदर अच्छी गई है तो इसका दायरा ये पैदा होगा कि आदमी को अंदर से आवाज आएगी सुन्नत पे अमल करने की, आदमी को अंदर से आवाज आएगी कि अल्लाह का ये हुक्म फर्ज है। जोहर का वक्त हो गया, जोहर पढ़ ले, असर का वक्त हो गया, असर पढ़ ले, मगरिब का वक्त हुआ, मगरिब पढ़ ले। कहा कि चीज अंदर अच्छी गई है तो इसका दायरा अंदर से जो पैदा होगा वो अमिल फी सुन्नति वाला दायरा तो इसके अंदर पैदा होता जाएगा, और ये एक एक काम को करता जाएगा, और जब वो अमिल फी सुन्नति पर ये अमल करेगा तो जाहिर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाते थे। वो अमीन अन्नास बिवाइकिही, कहा कि लोग इसकी शर से जो ये महफूज हो जाएंगे, लोग इसकी शर से महफूज हो जाएंगे, लोग मुतमईन हो जाएंगे। और कहा कि अगर पहली वाली चीज में अगर गलत चीज अंदर जाएगी, इंसान का खाना गलत होगा, इंसान जो चीजें इस्तेमाल करेगा वो गलत होगी, तो कहा कि जब पहली चीज अंदर गलत जाएगी तो कहा कि वो अमिल फी सुन्नति ही, इसमें कोताही आएगी। कहा कि सुन्नत के बारे में ये सोचकर उसको टाल देगा कि ये चीज तो सुन्नत ही तो है। कोई सुन्नत जब सामने आएगी कि भाई ये चीज सुन्नत है इसको कर लो, या ये काम करना है, तो कहेगा सुन्नत है, इसके छोड़ने में कोई गुनाह तो नहीं है, कहेगा सुन्नत को सुन्नत समझ के छोड़ देगा। हालांकि वो दौरे सहाबा था, वो ताबईन का दौर था, कि जब ये सुन्नत को सुन्नत मालूम करके करते थे,
कि इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है, कहा कि एक एक तरीके को मालूम करके वो करते थे, और कहा कि जब चीज़ अंदर गलत जाएगी तो मालूम करेगा कि भाई ये चीज़ फ़र्ज़ है, ये सुन्नत है, तो कहेगा फ़र्ज़ को मैं करता हूँ, सुन्नत के छोड़ने में कोई नुकसान तो नहीं है, तो कहा कि वह आमिर रफ़ी सुन्नत ही, ये इसकी ज़िंदगी से कम होता जाएगा। और शैतान का एक हरबा ये है कि पहले जो है नवाफिल और सुन्नतों की कोताही उस पर पैदा करता है इंसान में, वो डायरेक्ट उसके ऊपर हमला नहीं करेगा कि तू फर्ज को छोड़ दे, बल्कि पहले कहेगा कि ये चीज़ सुन्नत है, करेगा तो सवाब मिलेगा, नहीं करेगा तो कोई चीज़ नहीं, गुनाह तो नहीं है, छोड़ दे। तो इंसान के अंदर कहा कि दाया पैदा हो गया, ये चीज़ सुन्नत है, सुन्नत को सुन्नत समझ के छोड़ता चला जाएगा, एक वक्त ये आएगा कि शैतान अब हाथ आगे बढ़ाएगा, कहेगा फर्ज है लेकिन छोड़ दिया तो क्या होगा, अल्लाह दुनिया में तो नहीं पकड़ेगा, आखिरत में मरने से पहले करेगा, तौबा कर लेना। तो कहते हैं कि जब सुन्नत में कोताही आ जाएगी तो फिर अल्लाह फिर इसकी जिंदगी से फराइज को भी शैतान गायब करता जाएगा, और जब फराइज को गायब करता जाएगा तो अमीन अन्नास बिवाइकी ही, कहा कि लोगों के हुकूक का कभी ख्याल नहीं कर सकता, अरे लोग इसकी शर से महफूज, मुसलमान को तकलीफ पहुंचाना ये हराम है। कोई मुसलमान कहा कि आदमी वहां से गुजर रहा हो और कोई मोमिन कोई इंसान कहा कि उसको देख कर ये समझे कि ये शख्स आ रहा है अब मुझे कुछ कहेगा या मुझे मारेगा, या उससे कहा कि लोग जो है बदजन हो उसकी जबान से, उसके हाथ की इजा वगैरह से, तो कहा कि वह अमीन अन्नास बिवाइक में ही दाखिल नहीं है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के खाने का इंतजाम मन अकेला तैयबन, अल्लाह तबारक व तआला ने इसका अच्छा सा इंतजाम जब से इसको बनाया उस वक्त से करवाया, और अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी बनावट में जो इंतज़ाम किया, आदमी अगर इस पर गौर करे और पूरी ज़िंदगी आदमी अपनी बनावट के इंतज़ाम को अगर सामने रखे तो इंसान जो है इस ज़बान से कहा कि गलत चीज़ बोलेगा भी नहीं, खाएगा भी नहीं, कोई ज़बान को गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको माँ के पेट में कहा कि परवरिश इसकी की, अल्लाह ने माँ के पेट में इसको जो रखा कहा कि सर के बल खा लिए, कि पैर ऊपर थे सर नीचे था, अल्लाह तबारक व ताला ने बतलाया कि तू कल दुनिया में चला जाएगा तो फिर तू कहेगा कि मैं मेरे काम से पलता हूँ, मैं मेरे पैर से चल के दुकान चलाता हूँ, मैं फैक्ट्री चलाता हूँ, मैं कारखाना चलाता हूँ, उससे मैं पलता हूँ। कहते हैं कि तू दुनिया में जाकर ये कहेगा लेकिन मैं तुझे ऐसे पालता हूँ कि तेरे पैर ऊपर है तेरा सर नीचे है, तू सर से तो चल नहीं सकता था लेकिन वहाँ पर मैंने तेरी रोज़ी का इंतज़ाम किया। और अल्लाह तबारक व ताला ने जब वहाँ रोज़ी का इंतज़ाम किया तो कोई जानता है कि खून से अल्लाह तबारक व ताला ने इसकी रोज़ी का इंतज़ाम किया, तो अल्लाह तबारक व ताला ने इस रोज़ी को उसके मुंह से नहीं उसको दिलाया बल्कि इसके नाप से इसकी रोज़ी जो थी उसको पहुंचाते रहे, और अल्लाह तबारक व ताला वहाँ इसकी परवरिश करते रहे। जब इसका वक्त पूरा हो गया या दुनिया में आया तो अल्लाह तबारक व ताला ने जब दुनिया में आया तभी भी इसको वही सबक सिखलाया कि तू अपने पैरों से या अपने पैरों पर तू खड़ा नहीं है बल्कि तू दुनिया में भी आया तो मैंने सर के बल तेरे को लाया, कि मैं तुझे ये बतला दूं कि तू बड़ा होने के बाद तू फिर तू ये ना कहे कि मेरे करने से सब कुछ होता है। कहते हैं कि जब तू पैदा हुआ उस वक्त भी तू कुछ कर नहीं सकता था, तेरे सारे इंतजाम जो ये मैंने करवाए, तेरी रोजी का इंतजाम मैंने किया, माँ के पेट में तेरे लिए रोजी का इंतजाम एक ही था लेकिन जब तू दुनिया में पैदा हुआ तो मैंने तेरे लिए दो रोजी के इंतजाम किए, कि तू दूध भी पीता था और वो दूध भी दो जगह से पीता था, और कहा कि उसके साथ साथ पानी भी पी लेता था, पानी भी ये दुनिया की नेमत है। कहते कि तू जब पैदा हुआ तो मैंने ये दो रोजी तेरे लिए जारी कर दी कि तू दूध और पानी को इस्तेमाल करता था, इसके अलावा कोई चीज इस्तेमाल नहीं कर सकता था। तू आहिस्ता आहिस्ता कहते तू बड़ा हो गया, और जब तक तू बच्चा था कहते कि तेरे ताल्लुक हमसे था और तू हमें खुदा मान के रब मान के जिंदगी गुजारता था। कहते जब तू बड़ा हो गया थोड़ा तो हमने तेरी रोजी भी बढ़ा दी, माँ के पेट में एक रोजी थी, माँ के पेट से जब निकला तो कहते कि हमने दो रोजी का इंतजाम किया, जब तक तो हमारे ऊपर भरोसा करके चल रहा था, जब तू थोड़ा बड़ा हो गया तो जो दो रोजियां थी हमने उसको चार कर दी। जब इंसान बड़ा हो गया तो उसके बाद जो ये हैवानियात जानवर वगैरह सारी चीजें जो है गाय बैल वगैरह इसके गोश्त और नबातात, इस नबातात में सारी चीजें आ गई कि चावल है, दालें है, सब्जियां है। कहते जब तू थोड़ा बड़ा हो गया तो फिर हमने तेरी दो रोजियां और बढ़ा दी कि गोश्त वगैरह ये सारी चीजें भी तू खा रहा था और नबातात वगैरह ये सारी चीजें भी तू खा रहा था। अगर कहते कि तू पूरी जिंदगी हमारी मान के जिंदगी गुजारेगा तो जिस तरह वहां एक थी जब बड़ा जब पैदा हुआ दो कर दी, जब तू सब चीजें खाने लगा तो हमने तेरी रोजियां चार कर दी, अगर तू मौत तक हमारी मान के जिंदगी गुजारेगा और जिस तरह रोजी हमने तुझे खिलाई है, जिस तरह हमने तुझे रोजी दी है, पूरी जिंदगी इसका तू एहतिमाम करेगा तो जन्नत के आठ दरवाजों से ठाट के साथ तू जाएगा और हर दरवाजे से तुझे बुलाया जाएगा
आएगा और हर जन्नती की रोजी अलग अलग होगी। तो गोया दुनिया में तो तू चार रोजियों का इस्तेमाल करता था, लेकिन तू जन्नत में पहुंचेगा तो तेरी रोजियां आठ किस्म की होगी। अल्लाह तबारक व तआला बतला दे कि तू दुनिया में जब अतः तैयब हलाल रिस्क खाकर जब दुनिया में जिंदगी गुजारेगा तो आगे वाली जिंदगी कहाँ की, जिस तरह हमने पैदाइश से तेरी रोजियों को बढ़ाया है, कहते हैं कि मौत तक अगर तू इन चार रोजियों पर और इन चार चीजों में भी जो चीजें खा सकता है जो नहीं खा सकता, कहा कि जिनके खाने का हमने हुक्म दिया है तो उसमें एहतियात करके उनको खाएगा, जिसके खाने का हमने तुझे हुक्म नहीं दिया है तो उससे बच के जिंदगी गुजारेगा, तो मरने के बाद कहा कि तेरी ये रोजियां जो चार थी हम उस चार को आठ कर देंगे। और जन्नत में तो हर आदमी जानता है कि जन्नत में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी नियामतें रखी है कि मा ला ऐन रात, कि जिसको किसी आंख ने देखा नहीं, वला उदुन समिअत, और जिसको किसी कान ने सुना नहीं, वला खतर अला कल्ब बशर, और नहीं किसी इंसान के बशर के कल्ब पर उसका गुजर हुआ कि जन्नत की नियामतें कैसी है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला हदीस पाक में जो तीन चीजें हैं कि मन अकल तयबन, कि खाना इंसान का हलाल हो, वो अमिल फी सुन्नति ही, और उसका अमल जो है ये सुन्नत के मुताबिक हो, वो अमिन अन्नास बिवाइकी ही, और लोग जो है इसके शर से महफूज हो। अल्लाह तबारक व तआला इन तीनों चीज़ों पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।